गुड मॉर्निंग, वेलकम बैक टू माय न्यू ब्लॉग। कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब अच्छे होंगे। मैं भी एकदम मस्त हूँ। तो गाइस मेरे ब्लॉगिंग की शुरुआत हो रही है 6:30 बजे से और अभी मैं हूँ घर में और बच्चे कर रहे हैं अभी नाश्ता। तो अभी निकलते हैं स्कूल के लिए। गाइस मैं आ चुकी हूँ बच्चों को छोड़ के स्कूल से और मैं आ चुकी हूँ अपने मार्केट से थोड़ा ही नीचे हो रहा मार्केट ऊपर। बच्चों को मैंने भेज दिया स्कूल और अब मैं जा रही हूँ घर। फिर 11:30 बजे आना भी है। घर में है बहुत सारे काम, लगी हूँ मैं रास्ते, देख सकते हैं। ये रहा मेरे घर का रास्ता। आने को तो है बहुत चढ़ाई, लेकिन जाते टाइम ढलान है। देख सकते हैं आप, ये हमारा रोज का रास्ता। मिलते हैं फिर आपको आगे। मैं आ चुकी हूँ बच्चों को छोड़ के स्कूल से और मैं पहुँच चुकी हूँ घर। और अब हाथ मुँह धो के मैं करती हूँ नाश्ता। और अभी मैं बैठी हूँ अपने पुराने वाले घर में जहाँ हम पहले रहते थे जब हम छोटे थे। यहाँ पे कर रही हूँ मैं थोड़ा सा आराम, फिर नाश्ता वास्ता करती हूँ। फिर बहुत सारे काम पड़े हैं, स्कूल भागना भी है जल्दी। मिलते हैं आपको थोड़ी देर में। हेलो गाइस, और अब मैं निकल चुकी हूँ स्कूल के लिए। टाइम हो रहा है 11:30। मुझे जाना है बच्चों को लेने के लिए स्कूल। घर से काफ़ी आगे पहुँच चुकी हूँ मैं। अभी लगी हूँ रास्ते। 1 बजे से पहले पहले मुझे स्कूल के ऊपर पहुँचना है। खाना वाना भी नहीं खा रखा, जाने के बाद ही खाएंगे खाना, क्योंकि टाइम नहीं लगा। टाइम खा भी नहीं इतना। देख सकते हैं आप कितनी तेज़ धूप लगी हुई है। तो मैं आ चुकी हूँ गांव की इधर वाली साइड और मुझे जाना है गांव के ऊपर। वो दिख रहा है रास्ता, वो मंदिर से होके बीच गांव के ऊपर से वहाँ से जाऊँगी मैं। वहाँ से लगता है चढ़ाई का रास्ता स्कूल जाने का। गांव के इधर की साइड में पहुँच चुकी हूँ। बहुत धूप लगी हुई है। मिलते हैं आपको आगे। तो मैं आ चुकी हूँ मंदिर से थोड़ा सा आगे, वो दिख रहा है पीछे मंदिर। और गर्मी से हो रही है हालत ख़राब। चलिए गाइस, मैं पहुँच चुकी हूँ स्टॉप में और अब बच्चों की छुट्टी होने वाली है थोड़ी देर में। और देख सकते हैं आप नीचे स्कूल, वो रहा नीचे स्कूल। अभी होने वाली है बच्चों की छुट्टी थोड़ी देर में। तब तक मैं करती हूँ यहाँ पे आराम। बच्चे यहीं पे आते हैं रोज़ स्टॉप पे, फिर उनको लेके जाऊँगी घर। मिलते हैं आपको थोड़ी ही देर में। बच्चों की हो चुकी है छुट्टी और अनिशा चली गई थोड़ा आगे तक गाड़ी में। यहाँ से 1 किलोमीटर है, तो वो किसी के साथ चले गए आज गाड़ी में। और अब मैं लगी हूँ अकेले अकेले पैदल रास्ते। तो मैं लगी हूँ पैदल रास्ते और मैं आ गई हूँ रोड से वहाँ पे जहाँ पे मैं इंतज़ार करती हूँ बच्चों का। काफ़ी आगे यहाँ है नीचे, यहाँ नीचे है बहेली गांव, देख सकते हैं आप। धूप भी लगी हुई है बहुत तेज़। बताती हूँ मैं आपको मैंने कहाँ जाना है। वहाँ रहा हमारा मार्केट आगे, मुझे जाना है वहाँ मार्केट। वो रहा हमारा मार्केट, सत्यखाल मार्केट। और उससे जाएंगे हम नीचे के लिए। वो देख सकते हैं आप, बेटे का स्कूल रहा मेरा वहाँ पे। और ये जा रहे हैं इंटर कॉलेज के बच्चे। देख सकते हैं आप मार्केट वो है काफ़ी आगे। अभी
वो रहा स्कूल आगे, मेरे बेटे का स्कूल, और बेटी जाती है ये रोड से फिर काफ़ी नीचे। सतिकाल मार्केट के ठीक बैंड के उधर से है सतिकाल मार्केट, और यहाँ पे आ चुकी हूँ मैं। वैसे भी नहीं बना पाती, लेकिन आज खाली हूँ तो बना रही हूँ। और रहा मार्केट, दिखाती हूँ मैं आपको थोड़ा बहुत झलक। उधर रहा मार्केट। मैं आ चुकी हूँ बच्चों को लेके मार्केट से नीचे, क्योंकि बच्चे बैठ गए थे दोनों मार्केट पे दुकान पे, और अब हम आ चुके हैं मार्केट से थोड़ा सा नीचे। यहाँ पे है छाँव, तो यहाँ पे करते हैं हम आराम। गुड आफ्टरनून बोलो। गुड आफ्टरनून। बैठ जाओ, यहाँ पे करते हैं हम थोड़ा आराम। तो हम पहुँच चुके हैं यहाँ गांव के ऊपर, और यहाँ ये रहा चीड़ का पेड़। यहाँ पहले से ही बैठते हैं छाँव पे। यहाँ पे बहुत सारी ठंड रहती है, तो यहाँ पे बैठते हैं हम छाँव पे। और जब हम स्कूल में पढ़ते थे तब से हम यहीं बैठते थे। बच्चे भी निकलने लग गए आगे आगे, वो देख सकते हैं आप, वहाँ पे रुके हुए हैं मेरे। वो खेत है जो खेत के उधर की तरफ। ये रहा मेरा गांव। गांव से काफ़ी दूर है हमारा घर, क्योंकि ग्राम सभा तो हमारी एक ही है। वो नीचे हैं आम के पेड़ भी, बड़े बड़े पेड़। और वो रहा नागराजा देवता का मंदिर हमारे गांव का। आज जी रहा मेरा गांव। और अभी मुझे जाना है, जो मकान दिख रहा है उधर की साइड, वो खेत है, जो खेत से भी ऊपर वाले जो मकान दिख रहे हैं पीछे हल्के हल्के से, वहाँ जाना है मुझे। काफ़ी दूर है अभी, फिर आपको आगे। गाइस मैं आ चुकी हूँ स्कूल से बच्चों को लेके, और थकान भी काफ़ी लग चुकी है, क्योंकि बहुत तेज़ धूप हो रही है आजकल। और अब मैं देती हूँ बच्चों को खाना, फिर मिलते हैं आपको थोड़ी देर में। दोस्तों अभी है शाम का टाइम, और उठ के मैंने हाथ मुँह धो के अभी चाय वाय पी ली है। और आज हवा भी चल रही है बहुत तेज़, और बारिश का सब मौसम हो रखा है, देख सकते हैं आप। पता नहीं होती है कि नहीं होती है बारिश, लेकिन बारिश का मौसम हो रखा है। ये देख सकते हैं आप कैसा हो रखा मौसम। ऐसा लग रहा है जैसे बारिश आएगी अभी, लेकिन आती है कि नहीं आती है। ये है मेरे घर का इवनिंग व्यू, देख सकते हैं आप। तो गाइस अपने ब्लॉग को करती मैं यहीं पे समाप्त, और कल मिलते हैं नए ब्लॉग में। तब तक के लिए बाय।